वाव! एक कितना छोटा सा ट्रक है और कितना सुंदर है। वाव! एक पिंक कलर का ट्रक है और उस वाव! यहाँ पर तो और भी एक ट्रक है। यहाँ पर दोनों छोटे-छोटे से ट्रक है। ये देखने में बहुत सुंदर लग रहा है। अरे! ये क्या कर रहा है? अरे! ये तो दोनों दो साइड पर है। अरे! ये अब क्या करेगा? वाव! ये भी मिट्टी भी उठा सकती है। इसमें तो बहुत पावर है। अरे अरे, ये तो इसमें डाल रहा है। ये तो कंस्ट्रक्शन का काम कर रहा है। अरे फिर रिवर्स आ गया। ओ, ये तो फिर से मिट्टी उठा रहा है, थोड़ी थोड़ी करके। क्योंकि इसका साइज बहुत ही छोटा है, इसलिए ये थोड़ा थोड़ा करके मिट्टी उठा रहा है। अरे, ये तो बहुत मिट्टी उठा रहा है। इसका मतलब इसमें बहुत पावर है। अरे फिर से इसमें मिट्टी डाल दिया। अब देखते हैं ये कहाँ जाता है। अरे, ये तो चल रहा है। ये पिंक वाला ट्रक तो चलने लगा। अब किधर जाएगा ये अरे तुम चल सकते हो, तुम्हें कोई दिक्कत नहीं होगा। अरे, ये तो लेफ्ट साइड में आ गया। अरे, ये तो जा रहा है जा रहा है। अरे रुक क्यों गया इसने? इसको रुक क्यों गया? ओ, ये फिर से चलने लगा। अरे वाह, एक ब्रिज भी है सामने लगता है। वाह, ये कितना छोटा ब्रिज है। वाह, अरे ये तो ब्रिज पे उठ गया। अरे, अब तो ये गिर जाएगा, ये गिर जाएगा धीरे से। हाँ, अब धीरे से उतर जाओ। हाँ, ये उतर गया। अब क्या करेगा ये? वाह, ये तो उतर भी जा गया। वाह, ये तो चल रहा है। अरे रिवर्स आ रहा है। इसमें रिवर्स भी है। वाह, ये तो रिवर्स भी आ सकता है। वाह, एक पेड़ भी है यहाँ पर। अब क्या करेगा? अरे पेड़ के पास मत जाओ। अरे अरे, पेड़ के पास गया। वाह, पेड़ पे मिट्टी डाल दिया इसने। अरे, उस पेड़ पर मिट्टी मत डालो बहुत, वरना वो ढक जाएगा। अरे, इसके कितने छोटे छोटे से चक्का है, कितने छोटे व्हील है, व्हाइट कलर और रेड कलर की। अरे, ये फिर अरे ये क्या है? अरे अरे अरे, अरे ये लाल कलर का क्या है इसमें? हाँ, अरे जल्दी से खोदो, जल्दी से खोदो। देखते हैं इसमें क्या है। अरे, ये क्या है? मुझे भी नहीं पता, आपको पता है? अरे बच्चों, इसमें क्या है? हेलो गाइस, देखो इसमें क्या है। अरे अरे, ये क्या लगता है? वाह, लगता है इसमें कार है। चलो जल्दी से देखो। अरे तुम भी इसको खोदो, जल्दी से खोदो। अरे इसमें क्या है? जल्दी से खोदो मुझको। अरे अरे अरे, ये क्या है? वाह, ये तो एक कार है। ये तो एक बहुत ही शानदार कार है, रेड कलर का। इसमें कुछ लिखा है हुआ भी है, 95। इसका मतलब 95 है इसका नंबर। अरे, इतना सुंदर कार। अरे अरे अरे, ये तो पलट जाएगा। वाह, ये निकल गया। इसको पलट दिया इसने। अब क्या करेगा? हाँ हाँ, जल्दी से ले जाओ, वरना ये फिर से अटक जाएगा। वाह, कितना अच्छा कार है। मुझे लगता मुझे लगता है इस कार के बहुत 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 ही अच्छा है। अरे, ये तो साइड आ गया, एक कार। हाँ, ये आ गया। थैंक यू सो मच मुझे बचाने के लिए। इस कार उसको थैंक यू बोल रहा है लगता है। अरे, वेलकम वेलकम, ये भी वेलकम बोल रहा है। अरे, ये दोनों कार तो फ्रेंड बन गया एक। थैंक यू सो मच बोल रहा है। लगता है और भी कुछ है। अरे अरे, क्या हुआ? अरे, ये तो बहुत ही फ्रेंडशिप बन गया इस दोनों के अंदर। अरे, बहुत फ्रेंड बन गया। थैंक यू सो मच बोल रहा है इसको। अरे, फिर भी खोदने जा रहा है लगता है। चलो देखते हैं कहाँ जाते हैं। अरे फिर जा रहा है यहाँ पर। अरे फिर से इसका काम में वो लग गया, फिर से खोदने लगा है। अरे, ये तो मिट्टी, फिर से मिट्टी उठा रहा है। लगता है उसके अंदर कुछ है क्या? अरे, एक किससे अटक गया? अरे, व्हाइट कलर का क्या है ये? अरे, ये तो दो चक्का देख के मिलना है हमें। वाह, एक चक्का भी है। अरे अरे, ये तो एक जीप है, व्हाइट कलर का। वाह, इस गाड़ी ने आज दो दो गाड़ी को जान बचाया है। ये तो बहुत ही हेल्पफुल है। अरे,
ये तो दोनों के जान बचा दिया। वाह वाह, ये बहुत ही शानदार तरीका है। वाह, इस काम के करते करते, वाह, ये भी थैंक यू दे रहा है। लगता है इसके भी फ्रेंड बन गया। तो गाइस आज इतना ही। सब्सक्राइब कर दो जल्दी से और लाइक कर दो।